अब यहाँ पे ये वाला नेट देखना आप, ये वाला नहीं, ये मैंने कर दिया, ये छोड़ दो आप। अब देखो मैं आपको साइंस बताता हूँ इस नेट के पीछे। यहाँ पे मैं करता हूँ नेट को, वो रहता है झोपड़ी के पीछे। अब वो झोपड़ी के पीछे से भागने लगता है और देखो मैं उसको ट्रैक करता हूँ और बिल्कुल उसी जगह पे नेट किया भाई। मतलब मेरा मूड कुछ हो रही था भाई, मैं फिर से वही मैंने गलती कर दी, गया बाहर और सीधे जाके भाई भिड़ गया एक बंदे से, ऑटो गन वाले से, वो भी। और देखो फिर क्या ही बजाया उसने मेरे को, लेकिन हम भी कहाँ कम थे भाई। और उसके बाद मैं चला गया, मैंने बोला छेद है वहाँ पे, निकल लेंगे भैया हम, बट छेद से कहाँ निकले जाने वाला, तो भाई मेरी फट गई, मैं भाग गया यहाँ से। बट मैंने क्या सोचा कि भाई मैं मारूंगा नेट से। मैंने टिकटॉक पे एक वीडियो देखी थी, गाड़ी गुजरती बंदा नेट से फेल देता है गाड़ी को, तो मैंने भी ऐसा सोचा था, नेट पकड़ के रखा था। अब गाड़ी आई भैया, मैंने खींचा नेट, वो गाड़ी आई यूं गई और सीधा चली गई भाई। नेट तो 4 सेकंड भी नहीं हुए और गाड़ी पहुंच गई भैया कहाँ। इतने में क्या देखता हूँ मैं, देखो बाकी अब यहाँ पे वो भी पहले उछलने लग जाता है, ठीक है। अब आप ध्यान से देखना इस गेम प्ले को, वो उछलने लग गया तो भाई अब मेरे पास कोई चारा था ही नहीं। अगर मैं वहाँ पे रहता तो मरता ही, वो वैसे भी मेरे को मार देता, तो मेरे को जाना ही था आगे, ठीक है। बट जैसे मैं उसके क्लोज आता हूँ, वो हाथ में ले लेता है गन, और जैसे उसने गन ली मैं कूद गया नीचे भाई। मैं तो यार आ चुके कोई नई वीडियो के साथ वापस। एंड आज भैया करने वाले हम शॉटगन चैलेंज पार्ट 2। इससे पहले मैंने एक और बार शॉटगन चैलेंज किया था, लेकिन तब के टाइम जो है पूरा नहीं कर पाया यार। लेकिन आज मैं कह रहा हूँ, आज ये वाली वीडियो में जब तक शॉटगन चैलेंज पूरा नहीं कर पाता, यानी कि चैलेंज पूरा करने का मतलब है जब तक मैं शॉटगन चैलेंज से एक मैच जीत नहीं पाता, तब तक मैं ये मैच खेलता ही रहूँगा। मतलब कितने भी मैच लग जाए, मैं शॉटगन का चैलेंज ये वाली वीडियो में तो पूरा करके ही रहूँगा। फिलहाल मैं रूल बता देता हूँ, शॉटगन चैलेंज में मैं सिर्फ शॉटगन यूज़ कर सकता हूँ लोगों को किल करने के लिए। कोई ऑटो गन यूज़ नहीं करनी, कोई भी दूसरी गन यूज़ नहीं कर सकता, ठीक है। बट मैं ग्रेनेड्स और थ्रोएबल आइटम यूज़ कर सकता हूँ, ठीक है, ये चीज़ की छूट है। तो चलो देखते हैं यार ये वाली वीडियो में ये वाला चैलेंज पूरा होता है कि नहीं। फिलहाल देखो, मैंने आपको एक बार कहा था कि कोई भी चैलेंज अगर आप करोगे तो वहाँ पे आपको वो गन नहीं मिलेगी जो चैलेंज आप कर रहे हो। देखो अभी तक शॉट गन नहीं मिली, उजी मिल गई, ऑटो गन मिल गई भाई, नेट भी मिल गया, चलो अच्छी बात है भाई। बट कहाँ है शॉट गन? शॉट गन ही तो नहीं मिली। बट फिलहाल यार भला हो ये वाले घर का, यहाँ पे मिल जाती है मुझे शॉट गन। मतलब अभी नहीं मिलेगी, ऊपर जाके मिलेगी शायद, तो यही है आई थिंक, यही मिली थी मेरे को। ये देखो चल्ले पड़े हुए हैं लेकिन शॉटगन नहीं है। ये देखो स्कारल 3x हेलमेट सब कुछ पड़ा भाई, मतलब शॉटगन ही नहीं है। मतलब ये वाले घर में भी मतलब अभी तो शॉटगन नहीं मिली। अब फिलहाल मैं क्या करता हूँ, ये घर में मुझे कूदते हुए एक बंदा दिखता है, तो मैं क्या सोचता हूँ एक नेट फेंक के उसको फेल देते, क्या पता उसके पास शॉटगन होगी। लेकिन यार फूटी किस्मत, नेट फेंकते वो बंदा कूद जाता है नीचे। वाह, एक नेट बचा था वो भी अब ख़त्म हो गया। अब फिलहाल यही घर बचा हुआ भाई, बाकी घर में तो बंदे हैं। अब फिलहाल ये घर में देखना पड़ेगा, शॉटगन मिलती है तो ठीक है, वरना भाई पिलने वाले। ये मैच तो हमारा गया फिर तो। अब फिलहाल यार फाइनली ये वाले घर में मुझे शॉटगन मिलती है और इसको मैं मारने आता भी हूँ, लेकिन ये तो निकलता अपना ही बंदा। चलो अच्छी बात है, क्योंकि मेरा शॉट वैसे भी मिस हो गया था, और वो अगर बंदा अपना नहीं निकलता तो वो तो मेरे को फेल देता। अब मैं इसको बोलता भाई ग्रेनेड है तुम्हारे पास, मुझे दे दो, बट इसके पास ग्रेनेड नहीं होता। बट एक बंदा हाथ धो के मेरे पीछे पड़ गया था, देखो भाई, ये बंदे ने जान खा ली थी मेरी। और एक और था वो भी मेरे पीछे था, वो भी भाई साहब क्या ही पीछे पड़े हुए थे दोनों मेरे। बट मैं सबसे पहले तो आराम से हील करूँगा यहाँ पे भाई, हील वील लगा लेते हैं। कुछ भी करो ये चैलेंज पूरा करना है, और ये चैलेंज अगर पूरा हो जाए ना भाई तो लाइक नहीं मांगूंगा मैं, सब्सक्राइब करना पड़ेगा आपको, ठीक है। बट ये चैलेंज अगर पूरा होता है तभी करना, सब्सक्राइब वरना मत करना। अब फिलहाल ये सीन देखो, मुझे पता था ये ढीठ आदमी मेरे को मारने के लिए भाई बहुत देर से मार रहा था मेरे को। फाइनली मैंने इसको अपने जाल में फंसा ही दिया। अब देखते हैं इसके पास क्या क्या मिलता है। फिलहाल मैंने स्कारल जरूर रखी हुई है, बट मैं यूज़ नहीं करूँगा। वो मेरा ऑटो पिकअप था, उसने उठा ली ज़बरदस्ती, तो मैं फेंकना भूल गया था। बट मैं कहीं पर भी यूज़ नहीं करूँगा, ये बिल्कुल वीडियो में आपके सामने हुआ है, ठीक है। फिलहाल पहले किल मेरा हो चुका है शॉटगन के साथ। अब देखो यहाँ पर मुझे 2 बंदे मिलते हैं जो कि मेरे जानने वाले होते हैं। जानने वाले आई मीन बस वो मेरे को मारने ही नहीं होते, मतलब मेरे को पहचान जाते हैं, ठीक है। तो मैं उनको क्या बोलता हूँ, भाई जाओ मेरे लिए ग्रेनेड ढूंढ के लाओ भाई, क्योंकि शॉटगन जब कई बार शॉटगन हर जगह काम नहीं आती, तो वहाँ पे थ्रोएबल आइटम काम आएंगे, जैसे पुश करते समय ग्रेनेड, है ना, तो वो मेरे काम आएंगे। तो इनको बोलता हूँ जाओ ढूंढ के लाओ, और उनमें से एक बंदा जाता भी ढूंढने, लेकिन भाई एक बंदा उस पर कर देता है अटैक। अब देखो हम क्या ही बजाते हैं उसको। अब देखो उसको मैंने 2-3 हिट तो दिए, लेकिन डैमेज बहुत ज़्यादा था वो। अब मेरे वहाँ तक जाते जाते वो कर लेता है हील और भागने लगता है, तो देखो पटाख से पड़ती है एक और ख़त्म सीधा। तो इसके बाद भी काफ़ी सही लूट थी, बट मैं लूट नहीं सकता क्योंकि यहाँ पे उतने में मेरे को आ जाते फुट स्टेप। अब पेलते भैया, लेकिन ये तो निकलता है बॉट, और ये क्या ही ख़त्म हुआ। मतलब स्लो मोशन में देखोगे ना ये वाले एनिमेशन को, तो भाई देखो क्या ही पिला ये बंदा, मतलब आई मीन बॉट था वो, बंदा तो नहीं था। फिलहाल आ जाते ये वाली जगह पे।
अब यार ये वो वाला बंदा रहता है जिसने मुझे एकेएम से डैमेज दिया था। याद है जब मैं क्रॉस कर रहा था, दो बंदों ने एक साथ मुझे डैमेज दिया था। एक की तो कोई बुलेट ही नहीं लगी, लेकिन दूसरे ने एकेएम से मुझे डैमेज दे दिया था। तो ये वही वाला बंदा था। अब इसको मारने में जो दिक्कत हुई ना भाई, वो देखने लायक है। अब फिलहाल वो वॉल के पीछे था, तो मैं करता हूँ वहाँ पर मॉली फेंक देता हूँ। लेकिन मॉली सही जगह लगती कहाँ है, यही तो बात है मॉली की। अब फिलहाल वो बंदा जो है थोड़ा सा उसमें प्रेशर में आके आगे पीछे भागने की कोशिश करता है, तो मैं थोड़ा और क्रॉस कर लेता हूँ। एक और लगी उसको। अब यहाँ पे तो वो पक्का बहुत ज़्यादा डैमेज था, और मैं उसको एक दो तो और हिट करता हूँ। भाई पता नहीं कितनी लाइफ थी इसके अंदर, देखना जरा। ये देखो एक और लगी। अब ये छोड़ो, आप आगे जाके एक और मारूंगा मैं इसको, देखना। ये देखो ये भी लगी, एक आधा छल्ला लगा पर लगी उसको। और यहाँ पे भाई जो सीन हुआ ना, लेटता नहीं ना ये बंदा, तो मेरे को मार देता, ये ऑलमोस्ट मार देता। मतलब फिर भी भाई बाल बाल बच गया मैं यहाँ पे। तो फिलहाल सबसे पहले तो जश्न मनाने के टाइम में यहाँ पे बच गए बाल बाल। अब फिलहाल जो है ये वाले मैच में मैं कोशिश करूँगा कि पूरा चैलेंज पूरा कर दूँ। तो फिलहाल पोचिंकी से निकल लेते हैं। अब वो जो दो बंदे बचे हैं वही बचे पोचिंकी में, और कोई है भी नहीं, तो अपन निकल लेते हैं। अब आगे जाके पोचिंकी में सब कुछ ठीक है, पोचिंकी में चलता है शॉटगन क्योंकि घर है, बट ओपन में कैसे चलेगा, मेन बात तो वही है। अब फिलहाल मैं गाड़ी लेके आता हूँ इन दोनों को लेने के लिए, क्योंकि इन दोनों के पास गाड़ी नहीं होती, तो चलो इनको भी गाड़ी तक छोड़ देते हैं। बट इतने में दिखा मेरे को ये वाला बॉट, तो शायद इसके पास से मुझे कुछ नेट वेट मिल जाए। अब मेरे पास देखो स्मोक कितने सारे, 12 से ज़्यादा स्मोक है, तो जहाँ पे मैं पिटने वाला हूँ मैं वहाँ पे धुआं ही धुआं कर दूंगा। अब यहाँ पे देखना क्या सीन होता है भाई, बहुत ही ख़राब चीज़ होती है यहाँ पे। ये वीडियो यूट्यूब पे डालो। एन मौके पे आके ये वाला बंदा अपनी गन को पीछे कर लेता है। अब क्यों करी पीछे मुझे नहीं पता, बट ये बंदे मैं उनको ना करते रह जाता हूँ, बट वो पेल देते हैं। तो यहाँ पे फिर मैं अकेले चला जाता हूँ, बोलता हूँ भाई तुम जाओ अपना अलग से गाड़ी लेके जाओ, अगर ऐसे तुम पेलते रहो तो फिर तो हो गया भाई, सब सर्वर गालियाँ देगा बाद में, तो ऐसे फिर चैलेंज पूरा भी नहीं होगा। तो मैं आ जाता हूँ अकेला भाई। अब उसके बाद यहाँ पे रहती है एक बंदा, टीम नहीं बंदा रहता है यहाँ पे। अब यहाँ पे ये वाला नेट देखना आप, ये वाला नहीं, ये मैंने कर दिया, ये छोड़ दो आप। अब देखो मैं आपको साइंस बताता हूँ इस नेट के पीछे। यहाँ पे मैं करता हूँ नेट को, वो रहता है झोपड़ी के पीछे। अब वो झोपड़ी के पीछे से भागने लगता है, और देखो मैं उसको ट्रैक करता हूँ, और बिल्कुल उसी जगह पे नेट किया भाई। मतलब वन ऑफ द बेस्ट नेट था ये मेरा अभी तक का। एंड अगर ये सही लगा हो तो यार लाइक करना, मतलब अगर चैलेंज पूरा हो गया तो वो तो बाद में सब्सक्राइब कर ही देना, लेकिन फिलहाल ये वाला सीन देख के तो लाइक कर ही सकते हो। अब यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ कहाँ पे था ये बंदा। वैसे इसके पास काफ़ी सारे नेट होते हैं, तो यहाँ पे मेरा तो मतलब एकदम काम पूरा हो गया है नेट्स का। अब देखो यार उसके बाद आ जाते हैं हम ये वाले ड्रॉप पे। अब ड्रॉप पे जो सीन होता है ना, मतलब आगे जाके ये वाली वीडियो में आपको बहुत डेंजरस सीन देखने को मिलने वाले हैं, मतलब जो आपने कभी देखे नहीं होंगे। फिलहाल यहाँ पे आ जाते हैं। अब यहाँ पे जो बंदा होता है वो लूट रहा होता है, क्योंकि छत पे गिरा होता है तो वो नीचे से लूट रहा होता है। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मुझे वो ओपन में दिख जाता है तो मैं नेट खींच लेता हूँ, और नेट से उसको मारने की कोशिश करता हूँ, लेकिन थोड़ा सा नेट जो है पहले फूट जाता है। अब मुझे नहीं पता था यार, टैंक के अंदर अगर बंदा चला जाता है, अगर टैंक के अंदर बैठ जाता है तो उसको कोई भी नेट डैमेज नहीं कर सकता है। और यहाँ पे वही हुआ, पहला नेट मिस टाइम हो गया, लेकिन दूसरा तीसरा चौथा पांचवा ये सारे नेट सही थे, लेकिन वो मरा ही नहीं। अब यहाँ पे वो बंदा भी जानबूझ के मेरे को ट्रोल कर रहा था टैंक के अंदर बैठ के। वहाँ पे उतर के इजीली मार सकता था, लेकिन वो मुझे जानबूझ के जो है ट्रोल करने लग गया। मैंने उसको कितना डैमेज दिया, बाद में तो मैंने बोला भाई अब तो शॉर्ट गन से ही मारेंगे। अब इतना तो मेरे को पता था यार इसके अंदर तो जाने नहीं वाली, लेकिन टैंक को जरूर डैमेज कर सकते हैं। अब ये बंदा मेरे फुल मजे ले रहा था यार, और मैं किसी तरीके से इसका टैंक फोड़ने के चक्कर में था। और यार इसी चक्कर में मैंने बाप की शॉटगन समझ के भाई सारी की सारी एमओ पेल दी। बाद में मुझे पता चला कि यार सिर्फ 3 एमओ बची है। ओ माय गॉड, अब भाई मेरे को किसी भी हालत में इन 3 एमओ के अंदर तो उसको मारना ही पड़ेगा, वरना तो भाई ये चैलेंज भी गया, भाई गया ये चैलेंज। और फाइनली मैं पुश कर ही देता हूँ उस पर।
अब यहाँ पे यार ऑटो पिकअप के चक्कर में उसका करैक्टर पहली बार में तो बच जाता है, लेकिन दूसरी बार में पड़ ही जाती है उसको शॉटगन। और इसके पास भी एमओ मिल गई थी यार बहुत सारी, मतलब नेट वेट भी सब कुछ था भाई इसके पास। और बहुत ही ट्रोल किया इस बंदे ने, लेकिन उसके बाद मेरे को ओपन में एक और दिखता था। देखो इसको भी कैसे पेलेंगे अब वो जो बंदा रहता है यार, वो पहले तो घास में छिपा रहता है, ठीक है। वो वहाँ पे इस ड्रॉप के पीछे कैंप कर रहा था, लेकिन यहाँ पे भाई साहब मौली के कारण और शॉटगन के कारण पेल दिया गया वो बंदा। अब इसकी क्रेडिट भी काफ़ी माल वाल था, बट लूट नहीं सकता था क्योंकि आग वाग चल रही थी। तो मैं आ गया भाई गाड़ी लेके यहाँ पे। अब यहाँ पे एक बंदा चलाता है सामने फ्लेयर, ये चलाई उनने फ्लेयर। अब मैं ओपन में इसको मार सकता था, बट मैं गाड़ी नहीं रोक सकता था क्योंकि गाड़ी रोकी और वो मेरे को बचा देगा, क्योंकि शॉटगन भाई लगी तो लगी, अगर नहीं लगी तो फिर तो मेरे को मार ही देगा। तो मैं आ जाता हूँ यहाँ पे, जो कि मैंने कर दी थी अभी तक की गलती। अब यहाँ पे मुझे क्या दिखता है, वो ओपन में उछल रहा बिना गन के। मैं समझता हूँ भाई टीम वाला है तो क्या मारूँ उसको नेट से, मैं ओपन में आ जाता हूँ ऐसे बस। तो बट वो क्या करता है, अब उसका कोई टीम अप का चक्कर नहीं था, ठीक है। अब वो गन वन पकड़ के टीपीपी लेने लग जाता, मैं भी टीपीपी लेने लग जाता हूँ। अब मैं उसको मारने का प्लान उससे पहले कि बना था, तो यहाँ पे आ जाता है जोन और मैं हो जाता हूँ पैनिक के चक्कर में मैं कर देता हूँ रश। और मैंने आपको कहा था अगर पड़ गई तो पड़ गई, वरना भैया सीधा काम ख़त्म, अगला गेम स्टार्ट करना पड़ेगा। बट कोई बात नहीं, ये वाले गेम में फिर से एक बार ट्राई करेंगे यार जीतने का। और इस बार थोड़ा और ज़्यादा सिक्योरिटी से चलना पड़ेगा भाई, डबल बैरल रखनी पड़ेगी, क्योंकि अगर एक मिस भी हो गई तो दूसरी वाली तो हिट कर ही देंगे। लेकिन ये वाले मैच में मेरा मूड कुछ हो रही था भाई, मैं फिर से वही मैंने गलती कर दी, गया बार और सीधे जाके भाई भिड़ गया एक बंदे से, ऑटो गन वाले से, वो भी। और देखो फिर क्या ही बजाया उसने मेरे को। लेकिन हम भी कहाँ कम थे भाई, दूसरी तो मैंने कनेक्ट करी थी भाई, अब इतने भी नल्ले नहीं है तो फेल दिया उसको। लेकिन भाई जो मैंने इतना बड़ा रिस्क लिया ना भाई, बहुत खतरनाक रिस्क था। अब देखो यहाँ पे हर एक गन मिल रही है, लेकिन शॉटगन की एमो ये नहीं कहीं भी मिल रही। बट फिलहाल जो है सबसे पहले तो हील वील करने का टाइम है, तो सबसे पहले जो है हील कर लेते हैं जितने भी बैंडेज है। अब देखो यहाँ पे आता हूँ तो ये बंदा जो है आ जाता है मेरे साथ टीम अप करने। अब देखो ये बंदे की गन वन पीछे थी, इसके पास गन तो थी लेकिन गन पीछे थी, ठीक है। तो ये बंदा मेरे को मारने की कोशिश नहीं करता, लेकिन यहाँ पे जो बंदा होता है ना, हेलो लेजिट, ये समझता है कि उस तरफ से आ रहा है लेजिट, तो ये लेजिट बोल के उसको पेल देता है। और फिर मुझे भी इसको मारना पड़ता है क्योंकि इसने उसको मार दिया था यार जो मेरे साथ टीम अप कर रहा था। तो ऐसे में फिर नहीं कर सकते, तो फिलहाल जो है इसको भी पेल दिया। और पता नहीं ये लेजिट बोलते हुए क्यों उसको मार दिया, मुझे समझ नहीं आ रहा था। आई थिंक ये पेलना चाह रहा था मेरे को, लेकिन मैं पीछे से आ गया और वो आगे से आ गया, तो उसको इसने पेल दिया। अब फिलहाल जो छत पे रहता है एक बंदा, मैं कहता हूँ वो लेट जाता छत पे, तो मैं एक मौली फेंकता हूँ ताकि वो उठ के भागे और शॉटगन की चपेट में आ जाए। वो भागा तो उठ के, लेकिन वो चपेट में नहीं आया यार। अब चपेट में आने के लिए भाई वो क्या करता, कूद जाता बाहर और उस तरफ चला गया। अब एक शॉट तो कुछ भी करके मैंने मिस कर दिया था, मैं समझ रहा था कि उसकी मुंडी पे लगेगा क्योंकि वो मोली से डैमेज होके भागा था। बट यहाँ पे जो है सीन ख़राब हो गया, एक ही बुलेट बची थी बट मैंने कनेक्ट कर दी और बाल बच गया यहाँ पे। अब फिलहाल जो आता है ये वाली जगह पे, और ट्रिपल स्टोरी से आता है कुछ मेरे को फुटस्टेप। और ये ट्रिपल स्टोरी वाला ना भाई बहुत ही ज़्यादा खतरनाक बंदा रहता है, क्योंकि जब मैं इस पर ग्रेनेड फेंकता हूँ ना भाई, एक था जिंदा वाला टाइगर की तरह कूदा, ऊपर से क्रिस की तरह कूदा भाई, डरा दिया था इसने मेरे को। बट अब बारी है इसकी ठोकने की, तो अब ये जाता है बाहर और मैं भाई बहुत डर गया था थोड़ी देर के लिए। तो मैं आ जाता हूँ यहाँ पे टीपीपी वीपी लेने, बट इतने में आता है कि स्कूटर और वो इसका ध्यान भटका देता है। अब स्कूटर आया तो ये उसकी तरफ सुनने लग गया और मैं भाई फटक से कूदा पीछे से और पेल दिया इसको। तो थैंक यू स्कूटर वाले भैया, बट अब हम तुम पे भी प्रहार करने वाले हैं, तो हम हैं लालची आदमी। बट इतनी दूर तो इसका एक छल्ला भी पहुंचने नहीं वाला, तो भाई बस ऐसे ही था कुछ दिखाने के लिए। अब फिलहाल आ जाता है यार यहाँ पे, तो यहाँ पे एक बोट और दिखता है, तो उसको भी जाते जाते पेलते हैं और शायद इसके पास ग्रेनेड मिल जाए, क्योंकि देखो शॉटगन तो काम आने वाली है, बट बहुत सारी जगहों पे शॉटगन नहीं पहुंच सकती। अगर 100 मीटर की रेंज में शॉटगन जाएगी भी नहीं, तो वहाँ पे तो नेड जा सकते हैं थ्रो करने के लिए। तो मैं बहुत सारे नेड इकट्ठा कर रहा हूँ साथ ही साथ। और ये भाई ने मेरा काम आसान कर दिया, क्योंकि ये आया था पीछे से स्कूटर लेके और ये यहाँ पे पता नहीं किसको मार रहा था, बट मैंने इसको बजा दिया। अब फिलहाल इसका स्कूटर लेके हम चल देंगे यहाँ से, और क्योंकि सामने गाड़ी वाड़ी भी नहीं है गैराज में, तो ये देखो ये है इस भाई का स्कूटर, तो इसको लेके हम जा रहे भाई। अब फिर से वही बात हो गई, क्योंकि देखो पोचिंगी में तो मैंने बहुत इजीली क्लियर कर दिया, लेकिन अब बारी भाई पूरे मैप में यार ओपन जगह रहती है और ओपन में इतनी इजीली निशाने नहीं लगते, हाथ कांप जाते। लेकिन भाई अब शॉटगन चैलेंज है तो करना तो पड़ेगा।
और एक तो मुझे ये समझ नहीं आ रही कि आजकल के बोट्स को ऐसी इजाज़त दे किसने दी भाई, इतनी गंदी ऑटो फायर करने की। अब हाल ही में क्या हुआ था, जॉर्ज पूल में मैंने 2 बंदों को नॉक किया और मैं खुद नॉक हो गया। उसके बाद एक बॉट आया, उसने भाई पुचक करके मेरे दोनों किल चुरा लिए, वो भी ऑटो फायर में। भाई मतलब क्या ही हो रहा है। खैर उसके बाद आ जाते हैं ये वाले जोन वाले पे, मतलब ब्रिज वाले पे, ठीक है। ये रहता है नोवो का ब्रिज। और अब मेरी भी क्या ही किस्मत फूटी भाई, मैं बिल्कुल चला गया। पहले तो मैंने यहाँ से देखा वेखा और उसके बाद मैं चला गया। मैंने बोला छेद है वहाँ पे, निकल लेंगे भैया हम, बट छेद से कहाँ निकले जाने वाला, तो भाई मेरी फट गई। मैं भाग गया यहाँ से। बट मैंने जब देखा कि यहाँ पे तो कोई बंदा ही नहीं है, तो यहाँ पे तो बच गए। आई मीन बंदा शायद यहाँ पे था, यहाँ तो पहले मैंने ऊपर चेक किया तो वहाँ पे भी नहीं था कोई। तो उसके बाद आ जाता हूँ मैं इस जगह पे और मैं क्या सोचता हूँ भाई, मेरे दिमाग में आता है एक खतरनाक आइडिया। सामने ब्रिज ब्लॉक हो रखा, ठीक है, गाड़ियों से बिल्कुल ब्लॉक कर दिया। अब जो भी आएगा यहाँ रुकेगा तो मैं चल जाऊँगा ऊपर। लेकिन भैया किस्मत देखो भाई, मतलब नीचे गिर गया मैं। कैसे भाई, लोग जाते ऊपर चढ़ जाते बट मैं नीचे गिर गया। बट कोई बात नहीं, अब यहाँ पे हम आ गए दोबारा 5 मिनट के बाद। बहुत ऊंची चढ़ाई करने के बाद वापस आए हम, तो तब तक कोई नहीं गुजरा था यहाँ से। चलो अच्छी बात है, वापस हम चले जाते हैं यहाँ पे। अब मैं वहाँ पे तो नहीं चढ़ने वाला भाई दोबारा, क्योंकि वापस गिर गया तो भाई फिर तो बहुत लेट हो जाएगा। तो मैं क्या करने लगता हूँ, यहाँ पे आ जाता हूँ और यहीं से भैया कैंप वैम्प करने लग जाते हैं अपन, वो भी ब्रिज को। अब मैंने क्या सोचा कि भाई मैं मारूंगा नेट से। मैंने टिकटॉक पे एक वीडियो देखी थी, गाड़ी गुजरती बंदा नेट से पेल देता है गाड़ी को, तो मैंने भी ऐसा सोचा था, नेट पकड़ के रखा था। अब गाड़ी आई भैया, मैंने खींचा नेट, वो गाड़ी आई यूं गई और सीधा चली गई भाई। नेट तो 4 सेकंड भी नहीं हुए और गाड़ी पहुंच गई भैया कहाँ। इतने में क्या देखता हूँ मैं, देखो अब बाकी भाई जब मैं वहाँ पे था तब तक कोई था भी नहीं वहाँ पे। बट जब मैं इधर आ गया तो तब उधर पे कोई ना कोई तो आ ही गया वहाँ पे, ठीक है। और उसने उस बंदे को बजा दिया। अब मैं फंस गया यहाँ पे, क्योंकि भाई मैं ना तो वापस जा सकता हूँ और जोन जाना भी मुझे उस तरफ ही है। अब यहाँ पे ये बंदा भी बहुत गंदा फंसा और ये भी जाते भैया उसने पेल दिया भाई, जो भी था वो पीली टी शर्ट वाला, मतलब पीली कॉस्ट्यूम थी इसकी। अब ग्रेनेड फेंक सकता था मैं, 100 मीटर तो जा सकता है, बट इसके लिए ऊंचाई चाहिए और ऊंचाई ब्रिज पे है नहीं भाई। ऊपर से टकरा के कहीं पे मेरे पे गिर जाएगा बाउंस खा के। तो भाई मेरे पास एक आखिरी ऑप्शन था। मैंने पहले तो उसको थोड़ा चिढ़ाया विढ़ाया, मेरी तरफ ध्यान खींचा। उसके बाद मैं उछलने लग जाता हूँ, भाई छोड़ दे, मेरे को जाना है भाई, ये मैच जीतना, मेरे को कुछ भी करके ये चैलेंज तो मुझे पूरा करना भाई। मैंने आज तक कभी भी शॉटगन चैलेंज पूरा नहीं किया, तो मुझे करना पड़ेगा भाई, ये मैच तो जीतना, मेरे को जाने दे। एंड भाई रियली वो बंदा भी समझ जाता है भाई। तो अब देखो वो भी उछलने लग जाएगा थोड़ी देर में। बट यहाँ पे बहुत ही रिस्क लिया मैंने उस पर विश्वास करके, बट आगे जाके गलत ही सीन होने वाला है। अब यहाँ पे वो भी पहले उछलने लग जाता है, ठीक है। अब आप ध्यान से देखना इस गेम प्ले को, वो उछलने लग गया तो भाई अब मेरे पास कोई चारा था ही नहीं। अगर मैं वहाँ पे रहता तो मरता ही, वो वैसे भी मेरे को मार देता, तो मेरे को जाना ही था आगे, ठीक है। बट जैसे मैं उसके क्लोज आता हूँ वो हाथ में ले लेता है गन, और जैसे उसने गन ली मैं कूद गया नीचे भाई। मैं विश्वास नहीं कर सकता, बहुत देर लगा के मैंने ये गेम प्ले बनाया। तो अब मैं वापस नहीं चाहता कि मैं एक और गेम शुरू करूँ शॉटगन के लिए। थोड़ी देर मैंने यहाँ पे भाई एनालिसिस किया थोड़ा, क्या किया जाए भैया, कैसे निकला जाए। लेकिन उसके बाद मुझे फिर से जो है ऊपर जाना था, और बिना उसके मैं ऊपर जा भी नहीं सकता था, क्योंकि ऊपर जाता तो वो मेरे को पेल देता बहुत इजीली। तो फिर से मैं उछलने लग जाता हूँ कि भाई लो भाई, मेरे हाथ ख़त्म है, मेरे हाथ में कुछ नहीं है। वो भी समझ जाते हैं इसके पास शॉटगन है, ये क्या ही मारेगा मेरे को दूर से, तो वो भी मेरे को आने देता है। तो भाई अब थोड़ी सी बात कर लेते इससे जाके और मिल लेते भाई। हाय ब्रो, आवाज आ रहा है? ये मैंने नहीं किया था, ये ब्रिज ब्लॉक कोई, मैं तो नोवा से आया था, इधर ब्रिज ब्लॉक लगा के बैठा है ये लौंडे, इधर डब्बा पड़ा है ना वही। अब यहाँ पे यार मैंने इसको पूछा कि भाई ब्रिज ब्लॉक तूने लगाया था क्या, क्योंकि जब मैं आया यहाँ पे तो मैंने देखा कि ब्रिज ब्लॉक पे तो किसी ने करा ही नहीं है, मतलब ये कोई लगा के गया था और चला गया था, ठीक है। तो ये पूछता मैंने ब्रिज ब्लॉक नहीं किया, मैं तो नोवो से आया था। वो डांस मेरा अब इसकी ढांचिया चुराने के चक्कर में था लेकिन ये मुझे चुराने नहीं देता। अब ये किल तो मैंने इसका चुरा लिया भाई, ये तो गारंटी इसका किल था, बट मैंने ले लिया। बीलॉक लाइट 100 RP वाला बीलॉक लाइट। अब फिलहाल ऐसे दिखे लेते हैं इसको, बोलता भाई आखिर में मिलेंगे, मैं जा रहा हूँ, ठीक है। क्योंकि ब्रिज पे तो मेरा काम बचा नहीं है, शॉटगन से क्या ही मारूंगा मैं लोंडो को आते हुए, तो तू ही पेलना भाई, मैं चला जाता हूँ यहाँ से। बट सामने वाले घर में मुझे एक और बंदा स्पॉट होता है, क्योंकि वहाँ पे रहती है गाड़ी। अब जब मैं क्लोज में गुजरता हूँ तो देखो आप, मैंने सोचा कि पहले मैं नेट वेट फेंक दूँ, बट बंदा बहुत ही भाई, मतलब रैंक पुशर, प्रोफेशनल रैंक पुशर था भाई, बिल्कुल रेडी बैठा था मेरे पे कूदने के लिए। तो मैंने अगर सोचा कि नेट खींचूंगा तो पेल देगा, तो मैं उस पर रश करने जाता हूँ, तो बट वो बंदा जो है लड़ने के मूड में नहीं होता।
कॉन्कर प्लेयर। वो मेरे को पूछता भाई तुम कॉन्कर प्लेयर, मैं बोला हाँ भाई तुम्हारी भाई अब मत मारो मौत आने वाली है, तो बोल रहे मत मारो। मैंने बोला ठीक है नीचे आ जाओ। तो यहाँ पे फिर दो हाँ। सा सुलह हो जाती है हम दोनों के बीच में। तो यहाँ पे भाई जितना सुलह हो उतना ही बढ़िया है यहाँ पे। भाई मत मारो मत मारो। अभी मैं गन पीछे कर लेता हूँ और थोड़ी सी इससे भी बातचीत हो जाती है, तो उसके बाद मैं भी यहाँ से चला जाता हूँ। लेकिन इतने में ये ब्रिज वाला भी आ जाता है यहाँ पे, क्योंकि जोन ब्रिज पे नहीं था। अब इतने में ये उससे पहले कि उसको पहले मैं इसको मना कर देता हूँ, मत मारना भाई, आखिर में फाइट करेंगे। ठीक है देखो आखिर में फाइट करेंगे, क्योंकि मेरे पास है शॉटगन, इन दोनों के पास है ऑटो गन। रुक रुक। मेरे को एक बात पूछना है। तो यहाँ पे बात पूछ के हम निकल लेते भाई, तीनों अपनी अपनी गाड़ियाँ उठाते और निकल लेते, क्योंकि 7 बंदे बचे थे जोन में, तो तीनों को जाना था। ठीक है बट हम अपनी डिफेंस एग्रीमेंट साइन कर लेते कि भाई हम एक दूसरे को नहीं मारेंगे टिल द एंड, जब तक एंड में हम तीनों नहीं बचते। ठीक है फिलहाल यहाँ पे एक बंदा स्पॉट हुआ मेरे को, तो इसको पेलेंगे सबसे पहले गाड़ी वाले को। लेकिन भाई ग्लिच देखो, मतलब अगर ये बंदा मेरे ऊपर गाड़ी चढ़ाता ना तो मैं ऐसे ऊपर की तरफ नहीं जाता, मैं सीधा लॉबी में जाता, वरना मैं बट इसके बारे में क्या ही हो गया। फिलहाल यहाँ पे हम धीरे धीरे लोगों को पेले जा रहे हैं। तो अब बचे कुल 5 बंदे, और 2 बंदे भी भाई, एक तो अपने आप ही प्ले जोन से मर जाता है और दूसरे को मेरे को यहाँ पे स्पॉट होता है एक बंदा। अब फिलहाल जो यार बचे थे सिर्फ एक बंदा, मतलब एक ही बंदा बचा हुआ है, क्योंकि हम तीनों को छोड़ के एक बंदा बचा हुआ है, और वो मुझे यहाँ पे दूर से स्पॉट होता है बगी के सामने। ठीक है अब मैं क्या करता हूँ, मुझे नहीं दिख रहा होता कि जोन आ रहा है, मतलब दिख तो रहा है, बट मेरा ध्यान था इस बंदे को नेट से मारने की तरफ। ये रीडिंग्स के पास जाके लेट जाता है, ठीक है दूर से मुझे दिख जाता। अब मैं क्या करता हूँ, उस पर 2-3 नेट फेंकने की कोशिश करता हूँ, बट भाई इतने में आ जाता है जोन, और जोन में मेरी गंदी फंसी। अब देखो आप, मतलब बहुत बड़ी गलती कर दी मैंने, एक किल के चक्कर में जोन में इतनी पीछे आ गया मैं। बट फिलहाल यहाँ पे बाल बाल बचा मैं, और जो भी हो भाई चैलेंज तो अभी भी जिंदा है, मतलब कुछ भी हो ये चैलेंज तो पूरा करना है मुझे, क्योंकि भाई मुझे आपका सब्सक्राइब बटन चाहिए, बस आपको सब्सक्राइब करवाना है मेरे को। फिलहाल जो है हम यहाँ पे आ जाते हैं यार तीनों, एंड यहाँ पे मैं बातों बातों में बहुत बार याद दिला चुका हूँ कि आपको सब्सक्राइब करना पड़ेगा अगर मैं जीत गया। बट अब फिलहाल यहाँ पे क्या होता है कि डिफेंस एग्रीमेंट अब टूट जाता है। मैं इनको बोलता हूँ भाई 10 सेकंड है, जाके कहीं पे भी छिप जाओ, उसके बाद फाइट शुरू हो जाएगी। बट मैं क्या करता हूँ, मैं जोन का बीचों बीच वाला एरिया ले लेता हूँ भाई, कि जोन अगर कहीं पे भी जाए तो मोस्टली जो चांस है मेरे ही बने रहे। अब फिलहाल उन दोनों की फाइट होती है। ये जो पीली जर्सी वाला है ये जाके उस बंदे को बजा आता है, और उसके बाद देखना क्या ही सीन होता है। अब इसने उसको बजा दिया, लेकिन जहाँ पे वो मरा होता है ना, मैं एग्जैक्ट नेट फेंकने की कोशिश तो करता हूँ, लेकिन पहला नेट मिस बैलेंस हो जाता है, यानी कि जिसको बोलते हैं मिस टाइमिंग। उसके बाद मेरे पास नेट तो बहुत ही सारे थे, क्योंकि मैं शॉटगन चैलेंज कर रहा था, जगह तो बची है बहुत सारी, तो मैंने सोचा क्यों ना नेट रख ले भाई। बरसात कर दी मैंने इसके ऊपर नेट की, एक के बाद एक नेट पत्थर की तरफ फेंकने लगा मैं इस पर। यहाँ पे बार बार बचा मैं, बट अब देखो उसको मैं छोड़ने नहीं वाला। बट यहाँ पे हम दोनों के बीच 1v1 जो फाइट होती है ना, बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग फाइट होती है। अब देखना बस, एंड इस फाइट को एंजॉय करो और गेस करो कौन जीतने वाला है। यहाँ पे वो बंदा जितना मुझे नॉर्मल लग रहा था उतना था नहीं, वो काफ़ी बंदा सही खेल रहा था वो। मेरे पास जितने नेट थे भाई मैंने सब फेंक दिए भाई, बट वो बंदा भाई बंदर की तरह उछल रहा था, एक भी नेट में मरा नहीं वो। अब मैंने सोच लिया था भाई इसको जाके क्लोज रेंज में पेलूंगा, ख़त्म करूंगा बस। अब तो भाई गेम ख़त्म करना पड़ेगा, क्योंकि जोन में भी जाना है, बट उसके पास बहुत ज़्यादा सही एडवांटेज है। कॉज ऑफ उसके पास ऑटो गन है, उसके पास ओपन एरिया है, उसके पास लॉन्ग रेंज मारने की क्षमता है, बट मैं सिर्फ शॉर्ट रेंज में ही मार सकता हूँ उसको। तो यही मेरी फ़िलहाल तो यहाँ पे डिसएडवांटेज है, वरना तो शॉटगन भी कम नहीं है। बट यहाँ पे अब फिलहाल मेरे को जोन में जाना था, मैं हर जगह स्मोक कर देता था, ताकि भाई वो बंदा भी बहुत सही खेल रहा था। अभी तक वो भी ऑलमोस्ट इतने ही बंदे पेल चुका था, जितने मतलब मेरे से कई ज़्यादा ही पेल चुका होगा वो। अब फिलहाल मुझे नहीं लग रहा है कि ये मैच मैं जीत पाऊँगा। आप बताना क्या आपको लग रहा है। फिलहाल जो है कुछ भी करके मैं मैच तो जीतना पड़ेगा। मैं भी यहाँ पे पूरी कोशिश कर रहा हूँ मैच जीतने की, और फाइनली यार जीत लिया मैंने ये मैच। और फाइनली आज जाके पार्ट 2 के अंदर मैंने शॉटगन चैलेंज पूरा कर लिया। अब सुनो आप। हेलो ब्रो, आवाज आ रहा है? मेरे को रिक्वेस्ट भेजेगा क्या? मतलब मैं बोल रहा हूँ इंडिया एसएस स्कैवेंजर में टॉप 8 उसको लेके रिक्वेस्ट भेजो अभी। तो यार ये बंदा मेरे को बोलता है कि भाई मैं एशिया के स्कैवेंजर